हेलो एवरीवन, आई होप यू ऑल आर डूइंग वेल. ओके, सो इन योर लास्ट वीडियोस यू हैव स्टडीड द फर्स्ट पार्ट ऑफ द फर्स्ट चैप्टर व्हिच वाज सॉइल. आफ्टर नोइंग व्हाट इज सॉइल, व्हाट आर द टाइप्स ऑफ सॉइल, हाउ व्हाट इज द स्ट्रेंथ ऑफ सॉइल, हाउ टू कैलकुलेट द स्ट्रेंथ ऑफ द सॉइल, नाउ लेट अस मूव टू द सेकेंड पार्ट ऑफ द फर्स्ट यूनिट व्हिच इज फाउंडेशन. ओके, व्हाट इज फाउंडेशन? एवरीवन नोज व्हाट इज फाउंडेशन. फाउंडेशन इज द लोअर मोस्ट part of the structure. Okay, it is the part of the structure on which the whole building is going to stand. In Hindi it is called as neev. Okay, neev in Hindi, and in Marathi it is called as paya. Okay, so foundation is nothing but the lowermost part of the building on which your building is going to stand. Okay, now let us move to the definition of foundation. What is definition of foundation? Let me read it. Foundation is that part of the building or structure which supports the superstructure. Okay, it is that part of the building which is going to support the superstructure. What is superstructure? Whatever comes above the ground is called as superstructure, and whatever part of the structure which is going to come below the ground level is called as substructure. Understand what is superstructure? It is the part of the structure which is going to come above the ground level. Okay, it is so foundation is the part of the building on which superstructure is going to stand. Okay, the strength and the durability of any structure depend upon the strength of the foundation. ओके, जो whatever is the strength of any structure. ओके, जो मतलब बिल्डिंग कितना स्ट्रांग है, कितना ड्यूरेबल है, ये किससे मालूम पड़ता है आपको? स्ट्रेंथ ऑफ द फाउंडेशन से. अगर आपका फाउंडेशन अच्छा होगा तो क्या होगा, बिल्डिंग बहुत दिन तक रुक सकती है, इट कैन विदस्टैंड फॉर अ लॉन्गर पीरियड. अगर आपका फाउंडेशन ही ठीक नहीं हुआ तो क्या होगा, आपकी बिल्डिंग वीक हो जाएगी एंड इट विल ट्राई टू फॉल डाउन. Okay, next one is foundation is a connecting link between the structure and the ground. समझ में आ रहा है ये क्या है? Foundation क्या है? Connecting link है. मतलब ground के और structure के बीच में जो connecting link होती है वो होता है foundation. मतलब जो भी load आ रहा है building से वो क्या होगा, ground तक पहुंचाने के लिए क्या है, foundation है. Soil, it is the connecting link between the soil and the structure. तो how the foundation is constructed? It is made up of bricks, stones, concrete and steel. It can be by any composite materials also. Okay, एक तो ब्रिक से बनेगा, नहीं तो पत्थर से बनेगा, नहीं तो कॉन्क्रीट से बनेगा, नहीं तो स्टील से भी बन सकता है. It can be any other also. Fine. Now, once you understand what is the definition of foundation, then let us move to purpose of foundation. मतलब foundation क्यों चाहिए? What is the purpose of foundation? Foundation का importance क्या है? वो है, we will study it now. Okay, one by one. So the first purpose is to distribute the load of the structure over the larger area. Foundation ka foremost kya hai, purpose kya hai, I'll explain in the terms of the figure. Okay, abhi kya hai, this is the structure. Okay, structure se kya hai, aur ye soil hai aapki. This is the soil and this is the building. Okay, whatever load is going to come on the soil is going to come in the point load. Okay, point load aayega. Point load aayega to kya hoga, iska intensity badhega. Understand, this is the load coming from the building and this is the soil. Okay, to jo bhi load aayega, agar wo point load mein aayega to kya hoga, iska intensity high hoga. इंटेंसिटी हाई होगा तो पता है सिर्फ ये पार्ट क्या है, इन्फ्लुएंस होगा. दिस पार्ट इज वेस्टेड, दिस पार्ट इज नॉट इन्फ्लुएंस्ड, ओनली दिस पार्ट इज इन्फ्लुएंस्ड. लेकिन अगर आपका जो अगर इंटेंसिटी ऐसे आ रहा है और यहाँ पे फाउंडेशन रहेगा आपका, ओके, दिस इज द फाउंडेशन, तो व्हाट इट इज गोइंग टू डू इज इट इज गोइंग टू ट्रांसमिट द लोड ऑल ओवर द एरिया वेयर द फाउंडेशन इज कंस्ट्रक्टेड. मतलब जो भी पॉइंट लोड आएगा वो क्या होगा, डिस्ट्रीब्यूट होगा अच्छे से. ओके, डिस्ट्रीब्यूट टू द विड्थ ऑफ द फाउंडेशन. ओके, जो भी पॉइंट लोड आ रहा है वो डिस्ट्रीब्यूट होके क्या हो रहा है, इंटेंसिटी क्या हो रहा है, इंटेंसिटी कम हो रही है उसकी. मतलब ये अगर अकेला आएगा और इफ दिस इज डिवाइडेड टू सो मेनी पार्ट, द इंटेंसिटी इज गोइंग टू बिकम लो एंड दैट इज गोइंग टू मेक द सॉइल स्टेबल. ओके, इसका फर्स्ट पर्पज क्या है, जो भी इंटेंसिटी लोड आएगा वो, जो भी लोड आएगा वो उसको लार्जर एरिया में डिस्ट्रीब्यूट करेगा फाउंडेशन. ओके, वट एवर इज द लोड कमिंग फ्रॉम द स्ट्रक्चर इट इज गोइंग टू डिस्ट्रीब्यूट ओवर द लार्जर एरिया विच विल मेक योर बिल्डिंग सेफ. अंडरस्टैंडिंग? सो द नेक्स्ट वन इज टू
to distribute the load on the underlying soil unevenly and does not prevent the unequal settlement of the बिल्डिंग. मतलब क्या है, जो भी लोड है वो सॉइल, जो भी सॉइल के सॉइल है नीचे फाउंडेशन के, उसको इवनली स्प्रेड करेगा. ओके, देर इज नॉट गोइंग टू बी अनइवन लोडिंग. अगर अनइवन लोडिंग होगा तो क्या होगा? ओके, क्या अभी ये सॉइल है, यहाँ पे आपका 100 किलो न्यूटन लोड आ रहा है और यहाँ पे आपका क्या 50 किलो न्यूटन लोड आ रहा है. ओके, तो ये जो बिल्डिंग है वो क्या ऐसे टिल्ट होगी. Okay, this building is going to tilt like this. मतलब क्या है, यहाँ पे लोड ज्यादा है तो यहाँ पे ज्यादा टिल्ट होगा, यहाँ पे लोड कम है तो यहाँ पे कम टिल्ट होगा. अंडरस्टैंडिंग? तो क्या होगा, उसके वजह से अनइक्वल सेटलमेंट होगी. अगर ये फाउंडेशन है, ओके, एंड यहाँ पे क्या है 100 किलो न्यूटन लोड अप्लाई हो रहा है और इस साइड क्या है 80 किलो न्यूटन लोड अप्लाई हो रहा है, तो यहाँ पे लोड ज्यादा है तो यहाँ पे क्या होगा, ज्यादा सेटलमेंट होगा और यहाँ पे कम सेटलमेंट होगा. अंडरस्टैंडिंग? सो दिस इज कॉल्ड एज अनइक्वल सेटलमेंट. मतलब यहाँ पे ज्यादा हो रहा है और यहाँ पे आपका कम सेटलमेंट हो रहा है, तो इसको बोलेंगे आप अनइक्वल सेटलमेंट. तो आपका फाउंडेशन कैसा होना चाहिए, वो अनइक्वल सेटलमेंट को अवॉइड करे. इफ दिस इज हैपन, योर बिल्डिंग इज गोइंग टू बी ऑल्सो टिल्ट लाइक दिस. दिस इज गोइंग टू टिल्ट लाइक दिस. सो द फाउंडेशन शुड बी सच दैट द अनइक्वल सेटलमेंट इज बीन अवॉइडेड. Next is to prevent a leveled hard surface to the superstructure. जो भी आपका superstructure है उसको एक level hard surface चाहिए, इसलिए foundation is required. Next is to support the structure. Structure को support करना चाहिए, इसलिए foundation की जरूरत है. Then to increase the stability of the structure. Okay, जो भी स्ट्रक्चर है उसका स्टेबिलिटी इंक्रीज होना चाहिए, वो रिजिड होना चाहिए, हार्ड होना चाहिए. अगर वो फ्लेक्सिबल होगा तो क्या होगा, इट विल कॉज द अनइक्वल सेटलमेंट. सो क्या होगा, आपका स्टेबिलिटी ऑफ द बिल्डिंग इफ इट इज स्ट्रांग, द बिल्डिंग इज गोइंग टू बी ड्यूरेबल. नेक्स्ट वन इज टू प्रिवेंट द टिल्टिंग एंड ओवरटर्निंग अगेंस्ट द विंड, अर्थक्वेक एंड अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द लाइव लोड. आई टोल्ड यू ओवरटर्निंग मतलब क्या है, ये आपकी बिल्डिंग है. ओके, समटाइम द बिल्डिंग विल ट्राई टू मूव लाइक दिस. ओके, इट कैन बी इन दिस वे और इट कैन बी वन इन दिस वे. दिस इज कॉल्ड एज ओवर टर्निंग और टिल्टिंग ऑफ द बिल्डिंग. ये आपकी बिल्डिंग है जो टिल्ट हो रही है. वाई इट इज सो, बिकॉज यहाँ से विंड लोड आ रहा है. अगर अर्थक्वेक लोड आ रहा है ग्राउंड से, इट इज हॉरिजॉन्टल लोड, तो उसकी वजह से क्या होगा, आपका बिल्डिंग टिल्ट हो सकता है. इफ देर इज अ स्ट्रांग फाउंडेशन, दिस टिल्टिंग इज अवॉइडेड. ओके, अगर फाउंडेशन स्ट्रांग होगा तो क्या होगा, टिल्टिंग क्या होगा, अवॉइड होगा. अंडरस्टैंडिंग व्हाट इज ओवरटर्निंग एंड व्हाट इज टिल्टिंग? इट इज ड्यू टू द एक्शन ऑफ विंड एंड अर्थक्वेक. नेक्स्ट इज टू सेफगार्ड द स्ट्रक्चर अगेंस्ट अंडरमाइनिंग ड्यू टू एनिमल्स एंड स्कोरिंग ऑफ द रेन. ओके, जो बिल्डिंग होगा, ओके, एंड दिस इज द नाउ ग्राउंड लेवल, उसके नीचे होगा आपका फाउंडेशन. कभी कभी क्या होता है, बारिश के वजह से यहाँ की मिट्टी चली जाती है. दिस सॉइल इज रनिंग ऑफ ड्यू टू द वॉटर. सो द फाउंडेशन शुड बी सच स्ट्रांग दैट द वॉटर शुड नॉट एंटर इन द स्ट्रक्चर. सो द फाउंडेशन इज रिक्वायर्ड. Understanding the purpose of foundation is very important. After understanding what is the purpose of foundation, let us move towards requirement of good foundation. मतलब good foundation कैसे होना चाहिए. ओके, एक foundation को good बोलने के लिए क्या क्या qualities रहते हैं, ये है. ओके, first is it should sustain the dead load and live load. This is the fix. पहला क्या है, जो लोड आ रहे हैं उसको सस्टेन करेगा तो इसको क्या बोलेंगे, गुड फाउंडेशन बोलोगे. अगर नहीं करेगा तो इट इज नॉट अ गुड फाउंडेशन, दैट विल मेक योर बिल्डिंग वीक. ओके, नेक्स्ट इज टू ट्रांसमिट द लोड टू सब सॉइल इन सच ए वे दैट द प्रेशर विल नॉट कॉज सेटलमेंट. ओके, जो भी प्रेशर आ रहा है ऊपर से, जो भी बिल्डिंग से प्रेशर आ रहा है, वो सॉइल के लिए इवनली डिस्ट्रीब्यूट करना चाहिए. सो उसके वजह से क्या होगा, सेटलमेंट नहीं होगा. दैट टाइप ऑफ फाउंडेशन शुड बी देयर. नेक्स्ट इज फाउंडेशन बेस शुड बी रिजिड. रिजिड मतलब क्या है, हार्ड. इट शुड नॉट बी फ्लेक्सिबल, रिजिड होना चाहिए. क्यों बोले तो, दैट विल नॉट कॉज द डिफरेंशियल सेटलमेंट्स. ओके, फाउंडेशन बेस शुड बी रिजिड सो दैट द डिफरेंशियल सेटलमेंट्स आर मिनिमाइज, नहीं होने चाहिए. ओके, नेक्स्ट इज वॉट, फाउंडेशन शुड बी टेकन सफिशियंटली डेप्थ.
टू गार्ड द बिल्डिंग अगेंस्ट डैमेज. ओके, जो भी आपका फाउंडेशन है दैट शुड गो वेरी डीप इनसाइड. ओके, तो बिल्डिंग क्या होगा, स्ट्रॉन्ग स्ट्रेंथ रहेगा एंड स्ट्रांगली स्टैंड होगा. ओके, नेक्स्ट इज वॉट, फाउंडेशन शुड बी लोकेटेड सच दैट इट्स परफॉर्मेंस मे नॉट बी अफेक्टेड ड्यू टू एनी अनएक्सपेक्टेड फ्यूचर इन्फ्लुएंस. मतलब क्या है, अगर आगे फ्यूचर में अगर कुछ काम हो रहा है तो वो ध्यान रख के ही हमको फाउंडेशन का लोकेशन फिक्स करना चाहिए. फॉर एग्जाम्पल, अगर हमको कल बोरवेल बनाना है, सो दैट कैनॉट बी बिसाइड द फाउंडेशन. वो क्या होगा, फाउंडेशन से दूर होना चाहिए. अगर कोई भी फ्यूचर में फाउंडेशन के करीब अगर कुछ काम होगा तो क्या होगा, फाउंडेशन वीक हो सकता है. सो लोकेशन ऑफ द फाउंडेशन ऑल्सो शुड बी वेरी इंपॉर्टेंटली प्लेस्ड. ओके, आफ्टर अंडरस्टैंडिंग व्हाट इज द रिक्वायरमेंट ऑफ फाउंडेशन, नाउ लेट अस मूव टू व्हाट आर द टाइप्स ऑफ फाउंडेशन. मतलब कौन से कैटेगरीज है फाउंडेशन में. ओके, सो मेनली दो देर आर टू कैटेगरीज. फर्स्ट इज शैलो फाउंडेशन एंड अनदर इज डीप फाउंडेशन. मतलब फर्स्ट पहला क्या होता है, शैलो फाउंडेशन. नेक्स्ट क्या होता है, डीप फाउंडेशन. तो शैलो फाउंडेशन में थोड़े से वैरायटी कैटेगरीज है. सो इन शैलो फाउंडेशन फर्स्ट वन इज स्प्रेड फुटिंग, नेक्स्ट वन इज कंबाइंड फुटिंग, थर्ड इज स्ट्रैप फुटिंग, मैट एंड राफ्ट फाउंडेशन एंड ग्रिलेज फाउंडेशन. दीज आर द फाइव टाइप्स ऑफ फाउंडेशन विच इज